मटकाऊं मैं कमरिया धीरे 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 सैया जी सामने बैठे। हाय माय डियर फ्रेंड्स, तो कैसे हो यार आप सभी लोग। तो दोस्तों जो हनी सिंह का ट्रेंडिंग में वीडियो चल रहा है, इस वीडियो को दोस्तों बनाना बहुत ही आसान है। इस वीडियो को दोस्तों आप बिना काइन मास्टर के बना सकते हो। कोई सी भी एप्लीकेशन की हमें यहाँ पर जरूरत नहीं पड़ने वाली है दोस्तों। और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, आपको समझ में नहीं आएगा दोस्तों किस तरह से ये हम वीडियो बनाएंगे। ठीक है, हमारी वीडियो में किस तरह से हनी सिंह को ऐड करेंगे। तो आपने स्टार्टिंग में जो वीडियो देखा इस तरह से, तो आपको कुछ नहीं करना दोस्तों, इंस्टाग्राम आपको अपने वाला ओपन कर लेना है। ठीक है, और दोस्तों अभी तक आपने इंस्टाग्राम डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से जाके इंस्टाग्राम को डाउनलोड कर लो दोस्तों। यहाँ पर वीडियो बहुत ही ट्रेंडिंग वाले आते हैं और एडिटिंग के भी आते हैं। तो इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे आपको यहाँ पर सर्च बार का ये वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको यहाँ पर टैप कर लेना है। और ऊपर आपको एक और सर्च बार का यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा है, इस पर टिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर देख सकते हो हनी सिंह का ये वाला लोगो आ गया। तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ आपको टाइप नहीं करना पड़ेगा दोस्तों। आप यहाँ पर यो इस तरह से आप टाइप कर दोगे तो भी हनी सिंह आ जाएगा, देख सकते हो। तो हनी सिंह का पेज हम ओपन कर लेते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर 7.7 मिलियन है इन भाई साहब के। तो अब दोस्तों आपको यहाँ पर क्या देख सकते हो, ऊपर ये बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, जैसे ये डब्बा सा है और ये रील्स वाला है, इमोजी वाला ये ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर टिक कर देना है। तो आप देख सकते हो ये हनी सिंह का जो वो वीडियो है इस पर यहाँ पर ये ऐड हो चुका है। ठीक है, तो आप देख सकते हो। साउंड को मैं यहाँ पर बंद कर देता हूँ दोस्तों आप इस वीडियो को बनाने के लिए 2 बार ट्राई कर सकते हो। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर ट्राई का ऑप्शन दिख रहा है, इस वीडियो को बना सकते हो और आपको यहाँ पर सेव करके भी इस वीडियो को यहाँ पर बना सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर मैं सेव कर रखा है दोस्तों, आप देख सकते हो पहले से। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर ट्राई पर टैप कर देना है इस तरह से। तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। तो दोनों फिंगर टैप करके आपको दोस्तों इसको जूम या जूम ज़्यादा भी कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो मैं अकेला हूँ तो मोबाइल मैंने यहाँ पर पकड़ रखा है, तो यहाँ पर मैं स्क्रीन पर नहीं आ सकता दोस्तों। ठीक है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर आप खड़े भी हो सकते हो, अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हो, छोटा या बड़ा कर सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पर टिक कर देना है, तभी इसका जो नीचे जो गोलाकार का व्हाइट कलर का आता है वो नहीं आएगा। इसको आप चाहो वहाँ पर सेट कर सकते हो। ठीक है, और इसके साथ में आप यहाँ पर साइड में खड़े होकर वीडियो भी बना सकते हो। आई होप आपको वीडियो इतना समझ आ गया। तो दोस्तों ये नीचे चला गया, इसको मुझे 2 बार ट्राई करना पड़ेगा तब ये आएगा। इस तरह से आप साउंड पर, कोई से भी साउंड पर और इस म्यूजिक पर बनाओगे आप दोस्तों, जैसे हनी सिंह ने बनाया है, तो आपका वीडियो वायरल होने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। आई होप आपको वीडियो समझ में आए। इस तरह से आपको ये वीडियो बना लेना है। तो दोस्तों मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।